पुल्ली का मदद से पुल्तरिंग कर सकता है। और एक आदमी कंटिन्यू 3 हथियार को पुल्तरिंग कर सकता है। आर्म्स कोत में सिंगल आदमी होने से भी इस स्टैंड का मदद से 3 हथियार को ब्रैकेट में लगाकर पुल्तरिंग कर सकता है। इस स्टैंड को आसानी से पोर्टेबल कर सकता है।